तो फ्रेंड्स, यदि आप रियलमी नार्जो का फ़ोन यूज करते हैं और आप अपन फ़ोन को अपडेट कर दिए हैं, उसके बाद आपका आवाज़ स्लो हो गया है, तो यहाँ पे सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। यह सेटिंग बंद होगा आपके फ़ोन में अपडेट करने के बाद आपका फ़ोन। इसको ऑन करते ही आपका रियलमी नार्जो का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और भी 2 इम्पोर्टेंट सेटिंग आपको बताऊँगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको आना है अपने रियलमी नार्जो फ़ोन की सेटिंग में। जब आप अपने फ़ोन को अपडेट करते हैं तो सभी सेटिंग ऑटोमेटिक ऑफ हो जाते हैं। इससे आपका आवाज़ बहुत स्लो हो जाता है। तो चलिए सेटिंग में आते हैं। अब आपको नीचे आना है एडिशनल सेटिंग में। यहाँ पे एसेबिलिटी पर क्लिक करना है और हियरिंग पर तीसरे नंबर पर क्लिक करना है। यहाँ पर मोनो ऑडियो आपके फ़ोन में ऑफ हो जाता है, तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ भी बढ़ जाएगा और आपका वॉल्यूम ऑटोमेटिक अप डाउन हो रहा होगा, तो अभी ठीक हो जाएगा। अब आपको दोबारा बैक आना है। एडिशनल सेटिंग में ही नीचे आपको आना है, डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आपको नीचे आना है। एकदम नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग मिलेगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह आपके रियलमी नार्जो का मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है, तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका रियलमी नार्जो का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। अब आपको यह सेटिंग ऑन कर देना। अब एक और इम्पोर्टेंट सेटिंग बताता हूँ। यदि आपको रियलमी नार्जो में डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है, तो अबाउट फ़ोन पर जाने के बाद वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाता है। अब आपको बैक आना है साउंड एंड वाइब्रेशन में। तो चलिए आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपको मीडिया को यहाँ पर फुल रखना है। मेरे में तो फुल है, बहुत लोगों में यहाँ से ही स्लो हो जाता है। देन नीचे रियल साउंड टेक्नोलॉजी पर क्लिक करना है। यहाँ पर रियल एचडी साउंड को ऑन कर देना है। अब आपको इसे स्मार्ट पर करके छोड़ देना है। इससे आपका साउंड इफेक्ट काफ़ी इन्हेंस हो जाता है, तो इस पर आपको कर देना है। अब आपका रियलमी नार्जो का फ़ोन अपडेट होने के बाद भी आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाता है। जब आप अपने रियलमी नार्जो को अपडेट करते हैं तो सभी सेटिंग ऑफ हो जाता है, जिससे आपका वॉल्यूम दोबारा स्लो हो जाता है। तो यही आपको सब सेटिंग करना है। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। यदि आप रियलमी नार्जो को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।